नमस्कार दोस्तों। स्वागत है आपका हमारे चैनल हैशटैग उत्तम ज्ञान में। दोस्तों हम आज आपके लिए लेके आए भारत के प्रमुख जलप्रपात वो किस नदी पर स्थित है और किस राज्य में स्थित है, इसको याद करने की आसान ट्रिक। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का वीडियो। इससे पहले हम आपको बता दें, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों लाइक भी करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। पहला क्वेश्चन, दोस्तों हम बारी बारी से एक एक क्वेश्चन को पहले ट्रिक से समझ लेंगे, फिर इसके बाद इसकी क्विज करेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। जो पहला क्वेश्चन है वो है शिव समुद्रम, जो वो है जलप्रपात किस राज्य में है स्थित है और किस नदी पर स्थित है। दोस्तों इसको याद करने की ट्रिक है शिव। शिव एक पर्टिकुलर किसी व्यक्ति का नाम है। दोस्तों हम एक कहानी क्रिएट करेंगे। शिव एक किसी व्यक्ति का नाम है, उसने एक नाटक पे भाग लिया है। हम इस स्टोरी को अपने दिमाग में बिठा लेंगे जिससे ये हमें याद हो जाए। तो शिव जो है एक व्यक्ति है, उसने नाटक में भाग लिया है और उसने नाटक में एक गाना गाया। नाटक में तो गाना गाया गया तो डांस होगा, ऐसा ही कुछ होगा। तो उसने नाटक में एक गाना गाया, उस गाने का नाम है कोलावेरी डी। शिव ने कर्नाटक मतलब नाटक में एक गाना गाया जिसका नाम है कोलावेरी डी। दोस्तों यही ट्रिक है। शिव समुद्रम कर्नाटक में स्थित है और ये कावेरी नदी पर स्थित है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन जो अब आगे है, दोस्तों अभी हम लोग उसी नाटक में ही हैं। अभी हम लोग नाटक में ही हैं। तो शिव ने पहले गाना गाया, फिर एक जोक सुनाया। जोक सुनाया शिव ने। अब जोक सुनाया, नाटक में एक जोक सुनाया किसी ने। तो अब नाटक उसने सभी लोगों को, सारा सारा मतलब सभी सारे लोगों को, मतलब सारे लोगों को नाटक में जोक सुनाया। यानी कि जोग या गोलसप्पा, मतलब जोग कोई गोलसप्पा नदी बोलते हैं फ्रेंड्स। जो जलप्रपात है वो कर्नाटक में स्थित है सारावती नदी पे। और दोस्तों एक मैं आपको इम्पोर्टेंट बता दूं, जो जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, इसकी ऊंचाई जो है 255 मीटर है। दोस्तों जो कर्नाटक राज्य में सारावती नदी पे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोकक, कर्नाटक और गोकक नदी। फ्रेंड्स गोकक, गोकक किस कहाँ पे स्थित है? गोकक मतलब गोकक, इसको याद करने की आसान ट्रिक है। गोकक जो है गोकक नदी पे स्थित है और ये कर्नाटक राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पायकारा, पायकारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है और किस राज्य में स्थित है? पायकारा, पाय मतलब गाय। अब गाय दोस्तों हम लोगों ने सुना होगा, पाय को गाय से रिलेट करेंगे तो पाय हम लोगों ने देखी होगी नीली। अब पाय मतलब मिली, पाय मिली मतलब गाय हमें मिली कैसी? नील गाय, नील गाय हमें मिली। अब पाय का मतलब पाना, मतलब यहाँ पे वो गाय, पाय को गाय में से रिलेट करेंगे, पाय से मिलना। और पाय को गाय से रिलेट करेंगे तो दोस्तों जो गाय होती है वो नीली गाय, हम लोगों ने नील गाय सुनी है। तो दोस्तों इस प्रकार रिलेट करेंगे। पायकारा जो है तमिलनाडु के नीलगिरी नदी पर स्थित है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार। अब बिहार, बिहार जो है बिहार राज्य में स्थित होगा। फ्रेंड्स ये आसानी से याद कर सकते हैं, लेकिन इसे याद करनी है नदी, इसके लिए ट्रिक दोस्तों मैंने सोच रखी है। टोन्स, टोन्स दोस्तों टॉस। अब जब टॉस किसी मैच में हम लोग खेलते हैं तो मैच में टॉस करते हैं, या तो जीतते हैं या फिर हारते हैं। अब हार या जीत के लिए टॉस करते हैं तो टोन्स। दोस्तों हम लोग मैच खेल रहे हैं और टॉस किया और टॉस में हम लोग हार गए, हार गए, टॉस में हम लोग हार गए। इस प्रकार बिहार जो है बिहार राज्य की टोंस नदी पर स्थित है। बिहार जलप्रपात टोंस नदी पर स्थित है। दोस्तों इसी को अभी हम लोग कहते क्या हैं, क्विज से करेंगे। तो आप देखेंगे कि आपको सभी क्वेश्चन आसानी से तैयार है। दोस्तों पूरा वीडियो देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, धुआंधार, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? इसको याद करने की आसान सी ट्रिक है, धुआं। धुआं नर्मदा नदी पे स्थित है मध्य प्रदेश में। दोस्तों धुआं कब होता है? धुआं कब होता है? जब हम लोग किसी चीज़ को जलाते हैं। अब वो जलाएंगे तो वो गीली होती है तभी मतलब धुआं देती है। अगर गीली लकड़ी को, बीच में अगर लकड़ी गीली रह गई है, बाहर से सूखी दिख रही है, अगर मध्य में नर्म है लकड़ी, उसको जलाएंगे हम लोग तो वो धुआं देगी। तो यही दोस्तों ट्रिक है। अगर नर्म, अगर लकड़ी जो है नर्म है, अंदर से मुलायम है और ऊपर से सूखी हुई है, तो उसको अगर हम लोग जलाएंगे तो वो धुआं करेगी। तो वो धुआंधार मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पर स्थित है। धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी पे मध्य प्रदेश में स्थित है। धुआं क्योंकि नर्म है लकड़ी और मध्य में लकड़ी नर्म है, इस वजह से धुआंधार। अब गीली लकड़ी तो कोई जलाएगा नहीं, हमने सूखी लकड़ी जलाई, लेकिन मध्य में वो गीली है मतलब नर्म है, इस वजह से धुआं कर रही है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, हुंडुरु, हुंडुरु जलप्रपात
जो है स्वर्ण रेखा नदी पे झारखंड में स्थित है। दोस्तों इसे याद करने की जो मैंने ट्रिक बनाई है, हुंडरू, हुंडरू को रिलेट करेंगे दोस्तों घुंघरू से। अब घुंघरू मतलब पायल, घुंघरू को पायल से रिलेट करेंगे। घुंघरू जो होती है पायल को ही बोलते हैं। तो घुंघरू जो होती है वो स्वर्ण सोने की घुंघरू है। हम लोग घूमने गए तो घूम रहे थे तो सोने की पायल पहने हुए थे कि झाड़ से निकले तो एक झाड़ में फंस गई, और झाड़ में फंस गई वो खो गई। हुंडरू को घुंघरू से रिलेट करेंगे, और सोने की घुंघरू है वो मिली कहाँ पे, झाड़ पे, क्योंकि झाड़ पे फंस गई थी। हुंडरू मतलब घुंघरू, घुंघरू किसके हैं, स्वर्ण के, सोने के घुंघरू हमें झाड़ पे मिले। दोस्तों इस कहानी को रिलेट कीजिए, इसके बाद आप अपने मन में बैठा लिए, ये आपको आसानी से याद हो जाएगा। इसकी हम आगे क्विज भी करेंगे तो आपको लगेगा कि आपको याद है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, चूलिया जो जलप्रपात है किस राज्य में स्थित है और किस नदी पे स्थित है। दोस्तों इसे याद करेंगे, चूड़िया, चंबल, पुनासा, चंबल। अब दोनों नदियां सेम है, चंबल चंबल। दोस्तों चंबल को हम कंबल से रिलेट करेंगे, चूलिया को चूड़ियों से रिलेट करेंगे, चूलिया को चूड़ियों से रिलेट करेंगे, और वहीं चंबल को कंबल से रिलेट करेंगे। तो दोस्तों हम लोग जो है चूड़ी और कहते क्या है, कंबल लेने हम लोग पूना गए, चूड़ी और कंबल लेने हम लोग पूना गए, चूड़ी और कंबल लेने हम लोग कहाँ गए, पूना। दोस्तों इस प्रकार याद कर लेंगे, चूड़ी के चंबल और कंबल लेने भी हम लोग कहाँ गए थे, चूड़ी कंबल से रिलेट करेंगे, और जो चंबल था, चंबल कहाँ पे था, पूना गए थे हम लोग लेने। दोस्तों जो पुनासा जलप्रपात है वो राजस्थान में स्थित है, और चूलिया चूलिया मध्य प्रदेश में स्थित है। मध्य प्रदेश राज्य में चूलिया स्थित है और चंबल नदी पर स्थित है। अब चूड़ियों को चंबल, चूड़ियाँ जो है कंबल से साथ में हम लोग लेने गए थे, कहाँ गए थे हम लोग लेने, पुनासा। अब पूना पूना गए थे, पूना में कंबल लेने गए थे। तो इस प्रकार दोस्तों आसानी से याद कर लेंगे। और राज्य को दोस्तों मैंने बहुत सोचा लेकिन बना नहीं पाया ट्रिक, इसे आसानी से आप याद कर लिए। चूलिया जो है मध्य प्रदेश में, और पुनासा जो है राजस्थान में स्थित है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, येन्ना, येन्ना जलप्रपात मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पर स्थित है। दोस्तों इसे याद करने की जो ट्रिक बनाई है मैंने, येन्ना, येन्ना को गन्ना से रिलेट करेंगे, येन्ना गन्ना। अब दोस्तों आपने गन्ने को देखा होगा, गन्ने कुछ इस प्रकार से होता है, बना होता है, और नीचे जड़ होती है। तो दोस्तों जो ऊपर का भाग होता है और नीचे का भाग होता है ये तो बेकार होता है, बीच का भाग होता है मध्य का भाग नर्म होता है, और बाकी भाग बेकार होता है। तो दोस्तों गन्ना जो होता है, दोस्तों जो गन्ना है वो मध्य में जो होता है मुलायम होता है, नर्म होता है, और ऊपर नीचे बेकार होता है। तो येन्ना जो है मध्य प्रदेश की नर्मदा नदी पर स्थित है। दोस्तों आज का वीडियो अभी हम लोगों ने सभी ट्रिक से कर लिए हैं दोस्तों। अब इससे कि हम लोग क्विज करते हैं, देखते हैं हमें तैयार हुआ है या नहीं। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है। दोस्तों इसके लिए आपके पास 3 सेकंड है, आप बताना आपकी कमेंट बॉक्स पे कि आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं। दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, नर्मदा। दोस्तों हम लोगों ने ट्रिक तैयार की थी, धुआं। अब धुआं क्यों हो रहा था, क्योंकि लकड़ी नर्म थी। अब लकड़ी जो है वो होगी नर्म होगी तो धुआं तो करेगी। नर्मदा नदी इस प्रकार धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है। दोस्तों इसका सही आंसर है शिव समुद्रम, कावेरी नदी पे। शिव, अब जो शिव था उसने नाटक में, कर्नाटक में मतलब नाटक में क्या सुनाया था, गाना सुनाया था, गाने का नाम था कोलावेरी डी, कावेरी नदी। इस प्रकार शिव समुद्रम जलप्रपात जो है वो कावेरी नदी पे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हुंडरू जलप्रपात किस नदी पे स्थित है। हुंडरू, अब हुंडरू को दोस्तों हम लोगों ने रिलेट किया था घुंघरू से। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, स्वर्ण रेखा। घुंघरू जो थे सोने के थे, वो कहाँ फंस गए थे, झाड़ में। इस प्रकार झारखंड, हुडूर जो है जलप्रपात स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है और झारखंड में स्थित है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, जोग जलप्रपात भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। और जोग को हम लोगों ने जोग कहाँ सुना था, कर्नाटक में सुना था, नाटक में। नाटक मतलब कर्नाटक, जोग कर्नाटक, मतलब इस प्रकार हम लोगों ने याद किया है। जोग जो हमने सुना था वो नाटक में सुना था। तो और सभी लोग हंसने लगे थे, सभी लोगों को सुनाया था, मतलब सब सारावती, मतलब जोग जो है सारावती नदी पर स्थित है, और कर्नाटक
राज्य में जो है, और इसकी ऊंचाई, सबसे ऊंचा जलप्रपात है जो, इसकी ऊंचाई 255 मीटर है दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अगर आप ऐसी और ट्रिक जी के ट्रिक पाना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी कर दें। फ्रेंड्स, जय हिंद, धन्यवाद।